तो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने फ़ोन के अंदर जो डायल पेड टूल रहता है आपका, गाइस यहाँ पे जाके आप डायल पेड टूल में जो कुछ भी टाइप करते हैं गाइस, वो जो टूल रहता है गाइस आपका डायल पेड टूल, तो गाइस वो सब आप कैसे कर सकते हैं। ये जो टूल आवाज़ आ रही है डायल पेड टूल, ठीक है, इसको आप कैसे इनेबल और कैसे डिसेबल कर सकते हैं। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाली है। सिंपल स्टेप जो कि आपको देखने और फॉलो करने हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि गाइस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आपको सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाएंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन में जाना है। साउंड एंड वाइब्रेशन में जाने के बाद गाइस यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको हैप्टिक्स एंड टून्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको डायल पेड टोन, इसको आप डिसेबल कर देंगे। डिसेबल करने के बाद गाइस अब आपकी टोन जो आपको सुनाई दे रही है वो आपको सुनाई नहीं देगी। आप यहाँ पे चेक कर लें। ओके, तो इस टाइप से गाइस आप इसको इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। इनेबल करने के बाद गाइस आपको आपकी टोन सुनाई दे देगी। आप दोबारा से एक बार और चेक कर लें। ओके, तो आई होप कि गाइस आप समझ पाए होंगे कि आप ये सब कैसे कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो कर दो लाइक, चैनल कर लो सब्सक्राइब। तो गाइस कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स पर कमेंट भी कर सकते हैं। तो हम मिलते हैं आपसे किसी अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।